सुलभ पुस्तकालय की का ये नियोजन है और इसमें रचना क्रिया भी है और कविता पाठ भी है। तो मैं चाहता हूँ मेरी ज़्यादा से ज़्यादा कविताएं आप लोग सुने, इसलिए मैं कविता का खंड चयन कर रहा हूँ। तो मैं सबसे पहले मैं अपने पहला कविता संग्रह जो छपा था वो था पाठशाला। छोटी छोटी कविताएं थी उसमें और बहुत ज़्यादा वो प्रसिद्ध भी बहुत हुई वो कविताएं, क्योंकि पाठशाला जो थी वो प्राथमिक पाठशाला को लेकर उसमें कविताओं का नियोजन था। आपको मैं सबसे पहले अपना दूसरा जो कविता संग्रह आया था, आवाज इतनी पहचानी कि लगी अपनी, वह उसमें से मैं आपको कविताएं सुनाऊंगा जो 88 में 1988 में प्रकाशित हुआ था बागदेवी प्रकाशन से। तो मैं उनमें से कुछ आपको आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। और देखिए रचना प्रक्रिया तो जो होती है ना, तो रचना प्रक्रिया में आप मेरी कविता की क्रिया देखेंगे और फिर आप अपने प्रतिक्रिया से रूबरू होंगे। तो इसलिए मैं रचना प्रक्रिया में ना जाते हुए मैं ज्यादा से ज्यादा कविताएं आपके पहाड़, आकाश को बाहों में थामे धीरे धीरे उछालता बच्चे की तरह खुश है पहाड़। आकाश को बाहों में थामे धीरे धीरे उछालता बच्चे की तरह खुश है पहाड़। हरी भरी इच्छाओं में हरी भरी इच्छाओं में अपने भीतर जन्मी नदी के पारदर्शी जल में पड़े प्रतिबिंब को देखकर एकात्म हो लोक गीतों के राग में प्राणवंत पहाड़ मनुष्यों में लौटता है। अपने भीतर हर बार पहाड़ अपने भीतर हर बार पहाड़ कई घुमंतुओं को लिए घूमता है। प्रशंसा की चट्टान पर थककर सुस्ताता पहाड़ सोचता है हमेशा की तरह जो किए जा रहे हैं संवाद थोड़े समय तक चलेंगे साथ समय के। वे लौट जाएंगे, घुमंतु लौट जाएंगे कुछ पत्थरों के साथ और स्मृतियों का अलग जगाएंगे मन के अतल में। डूब जाएंगे पत्थर चुपचाप, स्तब्ध पहाड़ सुनेगा उनके डूब जाने की अंतिम लय। बेचैन पहाड़ सघन अकेलेपन में पुरातन स्मृतियों को अपने अंतर मन में बचाए सोचता है अज्ञात। जब जन्म हो जाता है मृत्यु को भूल जाते हैं, उसका उत्सव नहीं मनाते, हम जन्म की खुशी का उत्सव मनाते। तो मैं ये कविता है उद्भव। जीवन उद्गम में जीवन के बाहर होने का संदेश छिपा है। जीवन उद्गम में जीवन के बाहर होने का संदेश छिपा है। मृत्यु संशय के बाहर होकर अपनी अथाह शांति में पवित्र आलोक में प्रकाशित होती है संपूर्ण। दूसरी है आसक्ति। मृत्यु जीवन में संचित होती हुई जीवित होने को तलाश में मृत्यु जीवन में संचित होती हुई जीवित होने को तलाश में भटकती है सांस के पारदर्शी
एकांत में, कि मृत्यु जीवन में संचित होती हुई जीवित होने को तलाश में भटकती है सांस के पार। अपना एकांतिक उद्वेग, कि मृत्यु बार बार मथती रहती है अपना एकांती एकांतिक उद्वेग। इसके आर पार क्लांत भरी नीरवता के साय रंग में, इसके आर पार क्लांत भरी नीरवता के साय रंग में बहुत गहरे डूब जाती है आसक्ति। रास्ता, मृत्यु की आने जाने की पैतृक परंपरा को नहीं जानते। मृत्यु की आने जाने की पैतृक परंपरा को नहीं जानते, नहीं जानते। आंख उठाकर आकाश को निहारती है। आकाश तो में लीन आकाश अपने नीले सपनों में असीम दुनिया जीता है। आ, आकाश तो में लीन आकाश अपने नीले सपनों में असीम दुनिया जीता है। प्रकृति गहरी पीड़ा की विफलता स्मृतियों में फैला कर अपनी थकी आंखों में लौट आती है। मृत्यु की परिक्रमा, मृत्यु की परिक्रमा लगाता आकाश, प्रकृति एकाग्र, प्रकृति की कांपती थरथराती लय में, कि प्रकृति की कांपती थरथराती लय में मृत्यु में जन्म कर, कि मृत्यु में जन्म की संपदा छोड़कर चक्कर काटती है निरंतर हवा अनंत एकांत में। हवा अनंत एकांत में आकाश के बहुत नीचे ठहर जाती है कृतज्ञ। अमरता, पीड़ा के अक्षुण संकट में बेखबर होकर यात्रा करती है अनुगूंज। पीड़ा के अक्षुण्ण संकट में बेखबर होकर यात्रा करती है अनुगूंज। असहाय निरीहता, असहाय निरीहता धैर्य की आंखों में गिर जाती है। व्याकुल समय में हरी धमनियों में बहकर धूसर रंग में लीन भूख को बहार करता है। यही वक्त होता है, कि व्याकुल समय हरी धमनियों में बहकर धूसर रंग में लीन भूख को बहार करता है। यही वक्त होता है दुस्साहस के चक्र में बिंद जाने का। यही वक्त होता है अमरता में जन्मी मृत्यु का। अमरता में जन्मी
है घर लौट कर आया, शायद मैं नहीं शायद शब्द। लौट कर आया शायद मैं नहीं शायद शब्द, या पराजय की उद्दाम इच्छा, या पराजय की उद्दाम इच्छा। जानता हूं किसी भी समय आदर्श के बाहर होकर उसके मोहक निर्लिप्त अर्थों में गूंजेगी मृत्यु, जो धीरे धीरे बहती हुई डूब जाएगी मुझ में अनंत में। जानता हूं किसी भी समय दृश्य के बाहर होकर उसके मोहक निर्लिप्त अर्थों में गूंजेगी मृत्यु, जो धीरे धीरे बहती हुई डूब जाएगी मुझ में अनंत में। चुपचाप सुनूंगा, चुपचाप सुनूंगा दरवाजे खिड़कियों और झरती दीवारों के अशांत आहत स्वरों को, जिनमें छिपी बचपन की स्मृतियां, कामनाएं, प्रार्थनाएं, जिन्हें छूकर भूल जाऊंगा पुरातन आदिम इच्छाएं। भूल जाऊंगा, भूल जाऊंगा मृत्यु के खंडहरों में गूंजती तटस्थ नीरव गूंज। व्यतीत, ये समय घड़ी की तरह शायद दीवार में, समय घड़ी की तरह शायद दीवार में, दिनारंभ की फड़फड़ाती चेतना के साथ सूर्य रोजाना रोजाना ही उतरता जाता रहता है। के पीछे दूर से दिखाई देने वाला चेहरा और कद दोनों धुंधले पड़ गए हैं, कि दूर से दिखाई देने वाला चेहरा और कद दोनों धुंधले पड़ गए हैं। उनकी धड़कनों में उनकी आत्मा थक कर टूटती जा रही है। उनकी धड़कनों में उनकी आत्मा थक कर टूटती जा रही है। ना पड़ाव, ना पहुंच का ठोर, शरीक है ऊब में दिनचर्या और शब्दों के रूपांतरित अर्थ का गूंगापन, कि दिनचर्या और शब्दों के रूपांतरित अर्थ का गूंगापन। इस कदर बेजोड़ वार्तालाप में मनुष्य की चिंताएं, इस तरह बेजोड़ वार्तालाप में मनुष्य की चिंताएं समय की हंसी में सांस लेती है। दूसरे संग्रह की कविता सुनाता हूं। ये दूसरा कविता संग्रह उसे अपनी जड़ों में बहते पानी के सूख जाने की दहशत उदासीन बनाती है। वो छद्म बेसी हवा आधे पीले आधे सूखे पत्तों के बीमार होठों को खोलती है।
है, बचपन में लौटता है। वह पूरी शक्ति के साथ अपने वक्ष पर ठुकी कील को निकाल देना चाहता है। पर राख का बिस्तर बिछाकर सो रहा है। वृक्ष आग पर राख का बिस्तर बिछाकर सो रहा है। ठीक सामने हरी भरी पत्तियों के साथ वृक्ष बढ़ता है, लगातार बढ़ता है। जड़ों के भीतर फैलता प्रकाश पत्तियों में गंध भरता है। जड़ों के भीतर फैलता प्रकाश पत्तियों में गंध भरता है। फूल संभावना होते हैं। फूल संभावना होते हैं। वृक्ष पूरे मन के साथ डालियों में इतनी जगह छोड़ता है कि थकी चिड़िया अपनी गृहस्थी बनाती है। वृक्ष पूरे मन के साथ डालियों में इतनी जगह छोड़ता है कि थकी चिड़िया अपनी गृहस्थी बनाती है। वृक्ष मगन है। वृक्ष मगन है, उसकी बाहों में उसका भरपूर कुटुंब पल्लवित होता। वृक्ष मगन है, उसकी बाहों में उसका भरपूर कुटुंब पल्लवित होता है। वृक्ष हरे भरे होने में तन में है, बेहद तन में। सूना घर। चुपचाप सूना घर उस पेड़ पर चुपचाप आकाश उतरता है, जहां चिड़िया आती है। नीला रंग और चटक हो जाता है। नदी का पानी रेत से सटकर ज्यों का त्यों बहता है। आकाश नदी के पैरों में खो जाता है। कि आकाश नदी के पैरों में खो जाता है और चिड़िया लौटती नहीं घर। चिड़िया की आकाश जाती है। उसका आना जाना प्रसन्न लय का स्वभाव नहीं है। उसका आना जाना प्रसन्न लय का स्वभाव नहीं है। उसका उन्माद गिरती पत्तियों को झेलते स्कूली बच्चे जैसा होता है। उसका उन्माद गिरती पत्तियों को झेलते स्कूली बच्चे जैसा होता है। चिड़िया खालीपन से थकी हारी। चिड़िया खालीपन से थकी हारी चुपचाप बेमनस्य से भर जाती है। वह तैयार जिंदगी नहीं जीती। वह तैयार जिंदगी नहीं जीती। काम काजी तिनके बटोर कर निजीपन बनाती है। काम काजी तिनके बटोर कर निजीपन बनाती है। चिड़िया खबर बतर पर नहीं पलती। चिड़िया खबर बतर पर नहीं पलती। उसकी विश्वसनीय आंखों में सीधेपन की फजियत होती है। कि उसकी विश्वसनीय आंखों में सीधेपन की फजियत होती है। चिड़िया अकेली यात्रा को
नहीं मानती वांछनीय। चिड़िया अकेली यात्रा को नहीं मानती वांछनीय। उसका दारोमदार हौसला, उसका दारोमदार हौसला घोंसला के बाहर आता है। उसके कद का जितना आकाश, उसके कद का जितना आकाश, जितनी जमीन है मानती अपनी। चिड़िया बगैर माथा पच्ची किए, चिड़िया बगैर माथा पच्ची किए अपने भटके चिड़ियापन को एकाकार करती है। उसका साहस अनवरत होता है। चिड़िया उल्लेखनीय होना नहीं चाहती, चिड़िया उल्लेखनीय नहीं होना चाहती। उसका प्रस्फुटित मन आगामी आगाह करता है। चिड़िया पेड़ से अपनी चोंच पेना करती है, कि चिड़िया पेड़ से अपनी चोंच पेना करती है। इसी क्रम में चिड़िया 2, चिड़िया पेड़ का सहारा ढूंढने आकाश से उतरती, खामोश आकाश में लौट जाती है। चिड़िया पेड़ का सहारा ढूंढने आकाश से उतरती, खामोश आकाश लौट जाती है। चिड़िया का बचपन हवा की रस्सियों में झूलता झूलकर, चिड़िया का बचपन हवा की रस्सियों में झूलकर पेड़ की गोद में बड़ा है। पिछली यात्राओं से लौटकर बचपन का हाथ छोड़ती है। चिड़िया पिछली यात्राओं से लौटकर लौटकर है। जब सुनसान आंखों में आंखें नहीं होती थी, जब सुनसान आंखों में आंखें नहीं होती थी, बढ़ते कद के कौतुक में बढ़ना नहीं होता था, सोचा करती थी चिड़िया। किस्मत चिड़िया, यहाँ चौकन्नी चिड़िया चिड़िया होना चाहती है। उसकी दिक्कत इतनी कि वह चिड़िया जितनी चिड़िया होना चाहती है। तीसरा संग्रह है, मान चौथा संग्रह, इतना सब होने के बाद उसमें वह फिर लौट रहा है, फिर वह लौट रहा रंगीन संगीन समय को लांघते अनंत संभावनाओं के साथ। फिर वह लौट रहा है रंगीन संगीन समय को लांघते अनंत संभावनाओं के साथ। जड़ी भूत काया के भीतर घनीभूत होते, जड़ी भूत काया के भीतर घनीभूत फिर वह लौट रहा है अपने गुजरे दिनों की स्मृतियों को छोड़ते, अनाहत यातना लिए अपने आचरण के आवरण के साथ, अपने आचरण के आवरण के साथ सतत आज्ञा और अवज्ञा के बीचों बीच वह फिर लौट रहा है। अपने आचरण के आवरण के साथ सतत आज्ञा और अवज्ञा के बीचों बीच वह फिर लौट रहा है। फिर वह लौट रहा है
आत्मा की तलाशी लेकर स्वप्न के भीतर बारंबार वर्तमान जीते। फिर वह लौट रहा आत्मा की तलाशी लेकर स्वप्न के भीतर बारंबार वर्तमान जीते। अपने निकट के विकट में, अपने निकट के विकट में भीतर ही बेहतर बेखबर हुए वह फिर लौट रहा है। वह फिर वह लौट रहा है भरोसे के साथ ज्वलंत अंत के किस्से लिए। अपने में पछताता अपने को छिपाता, अपने में पछताता अपने को छिपाता। जीवन के साथ पृथ्वी की संवेदना लिए उन आंखों में निहित हित की दुनिया लेकर, उन आंखों में निहित हित की दुनिया लिए विपदा की संपदा के बाहर, विपदा की संपदा के बाहर वह फिर लौट रहा है। फिर वह लौट रहा है शब्दों की तलाश तराश में अधीर। फिर वह लौट रहा है शब्दों की तलाश तराश में अधीर। मानवीय पतन के सर्वनाक संसार में, कि मानवीय पतन के सर्वनाक संसार में मनुष्यों के महासागर में डूबे, मनुष्यों के महासागर में डूबे डूबते टापुओं की करुणा बचाए वह फिर लौट रहा है। क्षमा करें। बसंत, बसंत अतिथि, पहली कविता अतिथि। अभी अभी आकर अभी अभी चला गया वसंत, कुछ कह पाता निर्मा निर्वाक गुमसुम धूल उड़ाता चला गया। उसका जाना पता नहीं लगा, उसका जाना पता नहीं की तरह जब चला पता। उसका विन्यास विन्यस्त रहा इतना भर जैसे बंद दरवाजों बंद खिड़कियों बंद रोशनदारों पर सुबह सुबह अंतिम ओस की अंतिम बूंदे झिलमिलाती रहती है अंतिम बार। उसका जाना पता नहीं की तरह जब पता चला। उसका विन्यास विन्यस्त रहा इतना भर जैसे बंद दरवाजों बंद खिड़कियों बंद रोशनदानों पर सुबह सुबह अंतिम। कवि निराला का वसंत, कवि निराला का वसंत, वसंत का निरालापन रहा होगा। कवि निराला का वसंत, बसंत का निरालापन रहा कभी। सखी कहाँ है बसंत, पूछती है खुद से सखी। सुनो सखी अभी अभी बसंत, आटा डाल के खाली कनस्तरों की पेंदी से चिपका बिना बोले बताए कहां चला गया रसोई घर से। सुनो सखी अभी अभी बसंत, आटा डाल के खाली कनस्तरों की पेंदी से चिपका बिना बोले बताए कहां चला गया रसोई घर से। झोला लटकाए मोल भाव करता अपने को तौलता बाजार की सबसे तंग गली के मुहाने पर उकड़ू बैठा है बसंत।
कि झोला लटकाए मोल भाव करता, अपने को तोलता बाजार की सबसे तंग गली के मुहाने पे उकड़ू बैठा है बसंत, समाधिस्थ बसंत। तीसरी कविता। अर्वाचीन स्मृतियों की काया में उथली चट्टान पर पालथी मारे। अर्वाचीन स्मृतियों की काया में उथली चट्टान पर पालथी मारे, असहाय परास्त सुस्ताता बैठा है बसंत। अपनी अनंत उपमाओं प्रतीकों के रहस्य समेटे, अपनी अनंत उपमाओं प्रतीकों के रहस्य समेटे, संस्कृति के खंडहर में भगनावेश शब्दों में, संस्कृति के खंडहर में भगनावशेष शब्दों में अर्थ खोजता, संवाद खोजता, समाधिस्थ कातर वसंत। चौथी कवि। निर्निमेष बसंत। बहुत जल्दी सोकर बहुत जल्दी उठ गया है, बहुत जल्दी सोकर बहुत जल्दी उठ गया है आज बसंत, सुबह अपनी पंचमी के उत्सव में भीगना है उसे। फूल भी खिलकर खुलकर हंसे, जो कुछ होना था सब कुछ हुआ, जो कुछ होना था सब कुछ हुआ, बिल्कुल गुरु गंभीर, धीर, शांत, चुपचाप। सब कुछ अपनी नंगी आंखों से देखकर, सब कुछ अपनी नंगी आंखों से देखकर, हतप्रभ लथप्रभ, हतप्रभ लथपथ लथपथ लौट गया बसंत अपने घर, अपनी पंचमी के साथ निर्निमेष। सांगोपांग। पांचवी कविता। उथल पुथल हो जाता है घर, जैसे मेहमान के आते ही उथल पुथल हो जाता है घर, जैसे झूठ बोलने की सजा लगातार भुगतता है सच, जैसे झूठ बोलने की सजा लगातार भुगतता है सच, जैसे शत्रु चालाकी के साथ मित्र का वस्त्र पहनकर हंसता है, जैसे शत्रु चालाकी के साथ मित्र वस्त्र पहनकर हंसता है, इसी तरह तमाम जैसे, इसी तरह तमाम जैसे, जैसे की तरह होते हैं जैसे, इस समग्र संश्लिष्ट दृश्य का मैं अंतिम चश्मदीद गवाह हूं। इस समग्र संश्लिष्ट दृश्य का मैं अंतिम चश्मदीद गवाह हूं। ना पूछने के पीतांबर ओढ़े पेड़ों पे चढ़ता उतरता, पत्तियों के कान में अंतिम गान सुनाता, फूलों की आंखों में बहता, फूलों की आंखों में बहता, हवाओं के मन में शहद घोलता, सब कुछ करता, फूलों की आंखों में बहता, हवाओं के मन में शहद घोलता, सब कुछ करता, अंतिम बार मुझसे वार्तालाप करता, अंतिम बार मुझसे वार्तालाप करता, वह सहिष्णु वसंत जब थक कर चला गया, उसकी सदा से परछाई मुझ में घनीभूत होती, मुझे
विभाजित करती है सांगोपांग। इस क्रम की, बसंत क्रम की अगली कविता है उलटवासी। बसंत आज भी तुम वही भाव प्रवण हुए, मनुष्यों की धरती पर आह्लाद बीज लिए आते हो। तुम्हारी प्रतीक्षा समय के कांटों में फंसकर हताश हो चुकी है। तुम अभी भी विफल हुए प्रकृति के रंगों का कलश छलका रहे हो। प्रकृति के रंगों का कलश छलका रहे हो। छल का यह असीम विश्वास तुम्हारी गहरी पीड़ा का सुखद अवसाद है। जिस तरह तुम आए हो, अभी जो अवशेष है उसका आस्वादन फिर भी बचा रहने दो। मेरे मर्मांत उलटवासी वसंत, तुम्हारा आना जाना की तरह। और भी बहुत कविताएं वसंत की, मैं अब दूसरी कविताएं आपको सुनाना चाहता हूं। घर से चला। घर से चला, मुझ में घर की स्मृतियां आंखें खोले चल रही थी। मुझ में घर की स्मृतियां आंखें खोले चल रही थी। एक तक शब्द नए सिरे से हिम्मत बढ़ाते, स्मृति में जगह बनाते। अपनी उपस्थिति के जद्दोजहद में मैं अपने पुरातन भुलक्कड़पन के साथ चिंतित। मैं अपने पुरातन भुलक्कड़पन के साथ चिंतित। आश्चर्य की आंखों में एक सरल सी दुश्चिंता, एक था याद। याद के मर्म में उतर कर, याद के मर्म में उतर कर सोचता हूं याद के प्रसंग। किस कदर निसंग होकर भूल में खो जाते हैं, जैसे जीवन की फैलती फैल गई चारों तरफ तुरंत। नीलेपन पर साफ होते आकाश का रंग रूप, साफ होते आकाश का रंग रूप बिल्कुल साफ नीला। नीलेपन पर बिछ गई मार्च करती फौजी भूल धूल। नीलेपन पर बिछ गई मार्च करती फौजी धूल। दरवाजे खिड़कियां रोशनदान, खुलने वाली हरेक चीजें सारी बंद। दम घुटने लगा दमदार। धूप की जीर्ण सी देह अकेले की हल्की सी परत उधेड़ती भीतर आती है। आते ही दोनों हो जाते हैं एक। कहाँ जाएं, कहाँ बचा कुछ भी जो कुछ के बाहर हो सके। सब कुछ नहीं है, कई कई रंगों के तरह तरह के आते हैं बादल। कई कई चित्त उभरते हैं आसमान में। फिर पृथ्वी की छाया चंद्रमा और सूर्य में बसी है। पृथ्वी की छाया चंद्रमा और सूर्य में बसी है। चंद्रमा और सूर्य पृथ्वी में बसे हैं। छाया छोटे छोटे ब्रह्मांडों में छाई रहती है। छाया छोटे छोटे ब्रह्मांडों में छाई रहती है। मनोमयी छाया उदास प्रसन्न प्रेम की विनम्र स्पंदन है। मनोमयी छाया
शाला है। आदर्श छाया प्रार्थना अनुष्ठान मंत्रोच्चार की हवन छाया है। आदर्श छाया इच्छा भरे उद्यान का अनंत आकाश है। आदर्श छाया इच्छा भरे उद्यान का अनंत आकाश है। आदर्श छाया कातर दुख की रंगशाला है। आदर्श छाया कातर दुख की रंगशाला है। आदर्श छाया अदृश्य छाया निष्कासित तम की उजास भरी यात्रा है। आदर्श छाया कातर दुख की रंगशाला है। आदर्श छाया निष्कासित तम की उजास भरी यात्रा है। आदर्श छाया 10 छाया के रंग रूप गंध स्पर्श का आवाहन है। कि आदर्श छाया 10 छाया के रंग रूप गंध स्पर्श का शांत चित्त से छाया भरा आंगन बुहारती है। शांत चित्त से छाया भरा आंगन बुहारती है। सपनीले समय को छाता की तरह खोलती है। कि सपनीले समय को छाता की तरह खोलती है। प्राचीन छाया में छाया रसातल समय के साथ गहरी हो जाती है छाया। पथराए सपनों की दुनिया में निस्तेज होती छाया सहेजती है आसमान की परछाई। प्राचीन छाया में छाया सरस्वती पुश्तैनी अंबार लगाती अपने में थरकती रहती है। छाया आत्मलाभ की महिमा में श्रापग्रस्त होती छाया में बस जाती है। छाया आत्मलाभ की छाया प्राचीन छाया में छाया प्रतिछाया होती खंडित दुनिया की पृथ्वी में आकाशी क्षितिज बन जाती। सपनों की दुनिया डुबकी लगाती है। आवाजों की नदी में बीते दिनों की दुनिया डुबकी लगाती खोजती है समय का मर्म। रेत के स्तूप में खुली पड़ी हैं स्मृतियां। कि रेत के स्तूप में खुली पड़ी हैं स्मृतियां। हवा के बस्ते में हवा के बस्ते में इतिहास की फटी किताब फड़फड़ाती है। बस्ते से आकाश का छोटा सा अनुत्तीर्ण टुकड़ा झांकता है। कि हवा के बस्ते में इतिहास की फटी किताब फड़फड़ाती है। बस्ते से आकाश का छोटा सा अनुत्तीर्ण टुकड़ा झांकता है। बहार हरियाली के ललाट पर बहार हरियाली के ललाट पर हल्की सी ठिठकी सी मोती सी बूंदों की लड़ियां सजी हैं कुछ ही पलों में जिसे हरेपन की स्मृति लिए बिखर जाना है। बाहर हरियाली के ललाट पर हल्की सी ठिठकी सी मोती सी बूंदों की लड़ियां सजी हैं कुछ ही पलों में जिसे हरेपन की स्मृति लिए बिखर जाना है। स्मृति सूने घर में धूल सनी आहटें सुनती है। स्मृति सूने घर में धूल सनी आहटें सुनती है। जहां अभी भी एक मकड़ी अपने टूटे रेशों से बार बार जाला बुन रही है। स्मृति सूने घर में
धूल सनी आहटे सुनती है जहां अभी भी एक मकड़ी अपने टूटे रेशों से बार बार जाला बुन रही है। पृथ्वी की नाभि में बचपन की जेब में सीपियां शंख चमकते कंकड़ पत्थर छोटी सी नदी रह गई सीढ़ियों में हाँपती सांसें, नवमंडल से टूटते तारों की बुझती चमक कि नवमंडल से टूटते तारों की बुझती चमक पेड़ों की बाहों में गिड़गड़ाती कांपती गिरती गाछ, पेड़ों की बाहों में गिड़गड़ाती कांपती गिरती गाज, लोगों के शोरगुल ठिठोरी भरे चेहरों की पाषाण मुस्कान, लोगों के शोरगुल ठिठोरी भरे चेहरों की पाषाण मुस्कान, दमकती आवाजों में सोई डरावनी रातें कि दमकती आवाजों में सोई डरावनी रातें सी रह गई तिरस्कृत आंखों की पुतलियों में झपकता संघर्ष, बची रह गई तिरस्कृत आंखों की पुतलियों में झपकता संघर्ष, पुरातन सत्य की घुटन भरी कहा कराए, पुरातन सत्य की घुटन भरी कराए, अंधकार भर में पहली कविता, भाषा की माला में गुथे शब्द कुम्हला गए, भाषा की माला में गुथे शब्द कुम्हला गए। दूसरी है, आपस में विचार गुत्थम गुत्था, आपस में विचार गुत्थम गुत्था, वार्तालाप चलता रहा मृतकों की भीड़ में, कि वार्तालाप चलता रहा मृतकों की भीड़ में। तीसरी कविता, टूटे पंखों में परंदगी बची है, टूटे पंखों में परंदगी बची है, परिंदे फड़फड़ाते रहे आकाश। चौथी कविता, छलकते छलकते खाली होता जा रहा है समय, छलकते छलकते खाली होता जा रहा है समय, सारे के सारे दृश्य कारागार हो गए, कि सारे के सारे दृश्य कारागार हो गए। पांचवी है, आकाश और पृथ्वी के बीच उम्मीद पुल है, आकाश और पृथ्वी के बीच उम्मीद पुल है, जहां संभावना आती जाती है। छठवीं, सूखे पत्तों का राग हवा में बहता रहा, सूखे पत्तों का राग हवा में बहता रहा, सुनम्य पत्तियों से भर गई टहनियां। सातवीं कवि, घनीभूत छाया छाया घनीभूत अंधेरा छाया है बाहर भीतर, घनीभूत अंधेरा छाया है बाहर भीतर, दिए से चिराग खो गया, घनीभूत अंधेरा छाया है बाहर भीतर, दिए से चिराग खो गया। आज
मौन का संसार मुझसे, मुझ में किस कदर अलग। मौन का संसार मुझ में, मुझसे किस कदर अलग। वैसे जैसे अंधेरे के अंतःकरण में छुपी सादी रोशनी। वैसे जैसे अंधेरे के अंतःकरण में छुपी सादी रोशनी। नोमी, महीन आवाजें सेमल के रूई की तरह हवा में उड़ती है। महीन आवाजें, सेमल, सेमल एक फल है और जिससे हवा के झोंकों से वो उसमें भरी हुई रूई उड़ती है। तो महीन आवाजें सेलम की रूई की तरह हवा में उड़ती है। कि आवाजों की रिश्ती कुछ बूंदें बुझ कुएं की प्यास में गिरती रहती है। 10वीं है, टूटी फूटी चीजों से टकराती स्मृति गिरती पड़ती है। टूटी फूट टूट टूटी फूटती चीजों से टकराती स्मृति गिरती पड़ती है। वैसे ही जैसे घोंसलों के गिरने से एकालाप करती दबदबाई गोरैया पेड़ के सपनों में उड़ जाती है। ग्यारहवीं, बस 2 कविता हैं अंतिम है, आपका ज्यादा समय ले लिया है मैंने। 11 है, किताबों में विचारों का संग्रहालय बंद है। किताबों में विचारों का संग्रहालय बंद है। बाहर अंधेरे में डूबी है दुनिया। कि बाहर अंधेरे में डूबी है दुनिया। और ये अंतिम कविता, बागुड़ तोड़कर, बागुड़ तोड़कर सारी की सारी हरियाली, बागुड़ तोड़कर सारी की सारी हरियाली गधों की गुंडागर्दी चढ़ गई। अंतिम कविता, बागुड़ तोड़कर सारी की सारी हरियाली गधों की